हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल एसएससी नॉलेज। गाइस, अभी अभी एसएससी सीएचएसएल 2019 का टायर 2 का जो है रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है एसएससी की तरफ से। जैसे कि आप सबको पता ही है कि थोड़ी देर पहले जो है 2018 सीएचएसएल का भी फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है और 2019 सीएचएसएल का जो टायर 2 का रिजल्ट आया था वो भी अभी अभी जो है जारी किया गया है। जैसे कि आप सबको पता ही है कि भाई दोनों रिजल्ट जो है एक ही डेट में रखा गया था 30 सितंबर को, और विद इन डेट जो है एसएससी ने अपना रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है। लेकिन ये भी आप लोग देखिएगा कि यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट जो है 2018 में भी सिलेक्टेड होंगे और 2019 में जो टायर 2 का जो टाइपिंग के लिए जो क्वालिफाइड हुआ है उसका भी जो है यहाँ पर सिलेक्शन हो चुका है। तो आप लोग को मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपका 2018 सीएचएसएल में आपका सिलेक्शन हुआ है तो भाई 2019 का आपको पेपर देने की या टाइपिंग देने की जरूरत नहीं है। उसके लिए मैं आगे थोड़ा बात करूंगा, लेकिन चलिए कट ऑफ को पहले देखते हैं कि कट ऑफ कितना गया है। उससे पहले आप लोग देख लीजिए कि भाई इसका पेपर कब हुआ था। 14 फरवरी 2021 को हुआ था, यहाँ पर देख सकते हैं। और नीचे अगर आएंगे देखिए शॉकिंग कट ऑफ, जो जितना हमने सोचा नहीं था उतना कट ऑफ जो है गया है। आप लोग देखेंगे कि 2018 का फाइनल रिजल्ट में जो कट ऑफ देखने को मिल रहा है 212 में सिलेक्शन हो चुका है, और यहाँ पर देखिए 222 में जो है आपका बस टाइपिंग के लिए बुलाया गया है। तो कट ऑफ कितना जाएगा आप लोग खुद ही सोच लीजिए, और किस तरह से जो है आप लोग का कंपटीशन बढ़ता जा रहा है आप लोग खुद ही देख लीजिए। तो इसीलिए सीट वेस्ट मत कीजिए, बहुत सारे स्टूडेंट सीट वेस्ट कर रहे हैं तो ये मत कीजिए। देखिए यहाँ पर देखिए 222 कट ऑफ गया है जनरल के लिए। उसके बाद अगर एससी की बात करें देखिए 197 गया है। उसके बाद एसटी की बात करें 190 गया है। ओबीसी की बात करें 215 गया है। उसके बाद देखिए ईडब्ल्यूएस की बात करें 206 गया है। उसके बाद एक्स का 146, OH का गया है आपका 184, HH का 136 और VH का 184। उसके बाद अगर PWD अदर जो है उनका अगर बात करें तो 131। ये आपका टोटल कट ऑफ गया है। और देखिए इस बार जो है स्टूडेंट भी टाइपिंग के लिए थोड़ा सा कम बुलाया गया है। अगर पिछले बार देखेंगे तो लगभग आपका 34,000 के आसपास बुलाया गया था, और उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो भाई 28,500 के आसपास जो है स्टूडेंट को बुलाया गया है टाइपिंग के लिए। तो यही है कि भाई कट ऑफ आप लोग यहाँ पर देखिए दिन भर दिन बढ़ता ही जा रहा है। और आप यहाँ से आप एक तो बात बोल सकते हैं कि चलो नॉर्मलाइजेशन की वजह से जो है कट ऑफ इंक्रीज हुआ है, लेकिन ये भी एक रीजन है कि भाई एक ही स्टूडेंट बार बार पेपर देता है, इसीलिए जो है आपका कट ऑफ भी इंक्रीज होता है। और यहाँ पर एसएससी का भी मतलब लगभग मान के चलिए 80% गलती एसएससी का है, क्योंकि देखिए पेपर अगर विद इन 1 ईयर ये लोग अगर कंप्लीट कर देते हैं तो ये सब चीज होगा नहीं, और आपका वेटिंग लिस्ट रखता तो इस सब चीज जो है आपको देखने को नहीं मिलता। तो चलिए अगर आप नीचे आएंगे तो नीचे यहाँ पर देखिए टाइपिंग का डेट जो पहले भी जारी किया गया है कि भाई 3 नवंबर को आपका होना है, उस डेट में आपको जो है यहाँ पर अपडेट होना है। उसके बाद देखिए नीचे अगर आएंगे भाई मार्क्स वगैरह आप लोग कब देख पाएंगे, देखिए 7 अक्टूबर से लेके 27 अक्टूबर तक जो है आप लोग देख पाएंगे। तो जैसे ही मार्क्स आएगा मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा कि आप लोग का मार्क्स आ चुका है, तो आप लोग चेक कर लेना, कैसे चेक करना है वो भी आपको बताया जाएगा। तो मेरा एक टेलीग्राम ग्रुप भी है जहाँ पर सीएचएसएल 2018 और 19 का भी स्टूडेंट है। तो यहाँ पर मैं कोशिश करता हूँ कि हर एक अपडेट आपको देने के लिए सीएचएसएल रिलेटेड जो भी अपडेट होता है इन फ्यूचर, जो भी अपडेट आपको होगा सब कुछ वहाँ से आपको मिल जाएगा। तो उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप जो है जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि एसएससी रिलेटेड ऐसे आपको अपडेट मिलता रहे।